हम बनाने वाले हैं शाही पनीर। शाही पनीर बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है थोड़ा सा तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। ध्यान रखें कि प्याज आपने बारीक काट के डालने हैं। अगर आपने बारीक कटे हुए प्याज नहीं डाले तो चलेगा, क्योंकि हमें इन्हें लास्ट में पीसना है। इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे 1 इंची अदरक का टुकड़ा। याद रखें कि अदरक को हमेशा चॉप करके डालना है। फिर इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले जैसे मिर्ची, हल्दी, धनिया, नमक हम इसके अंदर लास्ट में डालेंगे। अगर आपने नमक डाल दिया है तो कोई बात नहीं,